भारतीय समाज में जो फिल्में हैं वो आम जन के दिलो दिमाग में बहुत गहरे तक रची बसी हुई है। फिल्में जो है, वैसे तो कहा भी गया है कि फिल्में जो है समाज का दर्पण है। समाज में जो घटित होता है वही फिल्मों में बताया जाता है। और जब समाज में वार त्योहार पर्व मनाए जाते हैं तो उन्हीं पर्वों की खुशी, उन्हीं पर्वों का आनंद फिल्मों में भी कई रूप में दिखाया गया है। हालांकि अभी एक ऐसा दौर चल रहा है जिसमें जो है फिल्में होली के गीतों से दूर होती जा रही है। एक दौर था जब रुपहले पर्दे पर रंग और उमंग के त्योहार होली के गीतों ने हमेशा ही सिनेमा के प्रेमियों के दिलों पर अपनी एक अमिट छाप छोड़ी थी। लेकिन कह सकते हैं कि मौजूदा दौर में जो बॉलीवुड में फिल्मकारों ने होली पर आधारित गीतों के महत्व को भुला दिया है, वह एक तरह से लोक जीवन के सरोकारों से दूर होने का ही एक यत्न किया है, जो अच्छा नहीं कहा जा सकता है। एक जमाना था जब रंग और उमंग के त्योहार होली के गीत जो है फिल्मों में विशेष रूप से रखे जाते थे। लेकिन इन दिनों इस तरह की फिल्में अब बन नहीं रही है। होली खेलत रघुवीरा को छोड़ दें तो बागबान की जो है, तो ज़्यादातर फिल्मों में अब होली जो है वो चाहे गीतों के रूप में चाहे कहानियों के रूप में कम ही सामने आ रही है। और इसी तरह के जो है होली के जो गीत है वो कम ही लिखे जा रहे हैं। हिंदी फिल्मों में जो है होली पर आधारित गीतों का जो दृश्य की शुरुआत हुई है 1950 के दशक से मानी जाती है। जो 1950 का दशक था तब जो है होली के गीतों की शुरुआत हुई थी फिल्मों के इस फिल्मी दुनिया में या सिनेमा में। उस दौर में रंग और उमंग के त्योहार पर आधारित कई फिल्में बनी थी जिनमें होली के गीत रखे गए थे, और ये गीत आज भी उतने ही लोकप्रिय हैं जितने उस जमाने में हुआ करते थे। हम बात करते हैं निर्माता निर्देशक महबूब खान की। साल 1957 था और उसी साल में उन्होंने एक फिल्म बनाई थी मदर इंडिया। संभवतः पहली फिल्म थी वो जिसमें होली का गीत होली आई रे कन्हाई बड़े बेहद ही रोचक ढंग से उसको फिल्माया गया था। और इस गीत में जो है नरगिस ने, राजेंद्र कुमार, सुनील दत्त ने अभिनय करके हम सबको होली से सराबोर कर दिया था। होली के इस गीत का विशिष्ट स्थान आज भी बरकरार है। आज भी हम इस गीत को भूलते नहीं हैं। जब भी होली आती है, होली आई रे कन्हई लाई रे गुनगुनाते हैं। तो चलिए इसके एक छोटे से टुकड़े को सुनते चलते हैं। होली आई रे कन्हई आई रे आपके लिए। होली आई रे कन्हई रंग छलके सुना दे जरा बांसुरी। इसके बाद जो है वर्ष 1960 में एक फिल्म आई थी नौरंग। नौरंग में भी होली का गीत जो था, अरे जा रे नट हट खट, आहा क्या गाना बना था। आज भी जो है जो मन चले जो लोग हैं इस गीत को बड़े ही चाव से सुनते हैं। तो सुनते चलते हैं, अरे जा रे हट नटकट। अरे जा रे हट नटखट ना छूर मेरा घूंघट, लिख के दूंगी आज तुझे गाली रे। अब बात करते हैं हम 70 के दशक में
जो फिल्में आई उनमें होली के जो गीत लिखे गए नज़र डालते चलते हैं। 70 के दशक में जो है राजेश खन्ना और आशा पारेख की एक फिल्म आई थी कटी पतंग, और ये उस दशक की बहुत ही प्रमुख फिल्म थी, बेहद ही खासी फिल्म थी। इस फिल्म में जो है R.D. बर्मन के संगीत निर्देशन में किशोर कुमार और लता मंगेशकर की आवाज़ में रचा बसा एक गीत था, आज न छोड़ेंगे बस हम जोली, खेलेंगे हम होली। तो लीजिए सुनते चलते हैं, खेलेंगे हम होली। आज न छोड़ेंगे बस हम जोली, खेलेंगे हम होली। इसमें जो है ना होली की मस्ती को जिस रूप में दिखाया गया है, मेरे ख्याल से आज तक किसी डायरेक्टर, किसी निर्माता ने होली के इस मस्ती के रूप को उकेरा नहीं है और नहीं उकेर पाया है कोई। 70 के दशक में ही रमेश सिप्पी जी की एक सुपर डुपर हिट फिल्म आई थी, जिसकी स्क्रिप्ट जो लिखी थी सलीम साहब ने और जावेद साहब ने, और वो जो है कालजयी फिल्म है जिसका नाम है शोले। शोले में भी होली से जुड़ा एक गीत फिल्माया गया है, और ये जो गीत है R.D. बर्मन साहब के संगीत निर्देशन में बनाया गया है, जिसे अभिनेत्री हेमा मालिनी पर फिल्माया गया है। गीत के बोल है कि होली के दिन हम दिल मिल, होली के दिन दिल खिल जाते हैं, दुश्मन भी गले मिल जाते हैं। याद आया? होली के दिन दिल खिल जाते हैं, दुश्मन भी गले मिल जाते हैं। नहीं आया तो जरा ठहरो, मैं आपको इसकी एक झलक सुना देता हूँ। ये गीत आज भी हम सबके दिलो दिमाग में ऐसा रचा बसा है कि हम इसे भुलाए नहीं भूल पाते हैं। होली के दिन दिल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं। बात करता हूँ मैं 70 के दशक के फिल्म में जो निर्माता निर्देशक यश चोपड़ा ने होली के गीतों को जो स्थान दिया है, उस और मैं आपको ले चलता हूँ। यश चोपड़ा जो है ना, अक्सर अपनी फिल्मों में होली से जुड़े गीत रखते ही थे। 80 के दशक में जो है अमिताभ बच्चन को लेकर जो फिल्म बनाई थी उन्होंने, वो फिल्म थी सिलसिला। और होली के गीतों की बात हो और सिलसिला का उल्लेख ना हो, तो ये एक तरह से होली गीतों के साथ इनजस्टिस वाला मसला हो जाता है। सिलसिला में जो है शिव हरि के संगीत निर्देशन में कवि हरिवंश राय बच्चन की रचित गीत रंग बरसे भीगे चुनर वाली, वही कवि जो हमारे सुपरस्टार अमिताभ बच्चन जी के पिताजी हैं, उनकी रचना है ये होली के गीतों में अपना एक विशिष्ट मुकाम रखती है। तो चलो मैं आपको ये भी सुनाते चलता हूँ कि रंग बरसे भीगे चुनर वाली। अरे रंग बरसे भीगे चुनर वाली, रंग बरसे अब इसके बाद जो है ना, यश चोपड़ा समय समय पर अपनी फिल्मों में होली से जुड़े गीत रखते चले गए, और इनमें जो है अनेक गीत रहे हैं। इन अनेक गीतों में जो है एक गीत है हृदयनाथ मंगेशकर के संगीत निर्देशन में 1984 में आई फिल्म जो थी मसाल, है ना, उसके बारे में बात करते हैं। मसाल का जो होली गीत है, मसाल में जो होली गीत रखा गया है, उसका जो फिल्मांकन हुआ अनिल कपूर के ऊपर हुआ है, और यह गीत है ओ देखो होली आई, ओ देखो होली आई। तो सुनिए, ओ देखो होली आई। होली आई देखो होली आई रे, होली आई
90 के दशक के बाद की जो हिंदी फिल्मों में होली के गीत रखने की परंपरा रही है वो काफ़ी हद तक कम हो गई थी। 70 के दशक 80 के दशक में तो होली के गीत बहुत फिल्मों में और अच्छे अच्छे तरीके से आए, पर 90 के दशक में जो है ये परंपरा धीरे धीरे ख़त्म सी होती चली गई। हालांकि वर्ष 2000 में यश चोपड़ा के बैनर तले एक फिल्म बनी थी, वो थी मोहब्बतें। इसमें शाहरुख खान ने सोन सोनी आँखियों वाली जो है एक गीत है शाहरुख खान के ऊपर फिल्माया गया है, वो है उसके बोल है सोन सोनी आँखियों वाली, ये होली गीत है। और इसके बाद जो है अमिताभ बच्चन जी की फिल्म आई थी वर्ष 2003 में रवि चोपड़ा जी के निर्देशन में, वो बागवान थी। और बागवान में जो सुपरस्टार अमिताभ बच्चन जी पर होली खेले रघुवीरा अवध में फिल्मा गया है, वो अभी जो फिल्मों से दूर हो रहे होली के गीत उनको एक तरह से झुठलाता है। पर सच तो ये है कि 70 के बाद में जो है फिल्मों से होली के गीत जो है धीरे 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 समाप्त होते चले गए। तो जाते जाते सुनते हैं हम होली खेले रघुवीरा। होली खेले